स्टेटस के बटन में, मशीन स्टेटस के बटन में जाके हमने जाना है नेटवर्क, और ये लिखा हुआ है USB प्रिंटर पोर्ट 1, इस पर क्लिक करना है और इससे हमने यहाँ से डायरेक्ट प्रिंटिंग व्यू ड्राइवर इस पर कर लेना और यहाँ से इसे सेव कर लेना। सेव होगी, इसके बाद आपने मशीन को ये ऑनलाइन वाला होता है, ऐसे आपने ऑनलाइन पे रखना है। ऑफलाइन अगर होगी तो आपने इसे ऑनलाइन पे रखना। और यहाँ पे केबल है जो हमने लगाई है, ये USB पोर्ट अटैच करेंगे, ये वाला ड्राइवर। ये आपने अभी मैं USB उतारूँगा तो ये देखें ये ख़त्म हो, क्लिक करेंगे और यहाँ से जाके आपने इसमें जाएंगे। यहाँ जाके आपने यहाँ पे जो भी आपकी ट्रे है ये में से सामने नज़र आ